Hello guys, this is Lightning Star and I just want to tell you that Varun Dhawan is my favorite actor in the world. Varun Dhawan जो यानी मुझे उसकी ये स्टेप्स पसंद है, यानी मैं आपको दिखाता हूँ। मैं कैमरा अटैच कर लूँ पहले। फर्स्ट जब वो सबसे अच्छी मूवी मुझे वो लगी है जिसमें उसका सॉन्ग है तेरा दीहान किधर है, ये तेरा हीरो इधर है। ये कैमरा गिर गया, ये यहाँ अटैच नहीं हो रहा गाइस, एक मिनट। पर जब से मैंने ये देखा है कि उनने अपने एक फ़ैन ग्रीन शर्ट में मारा था, तब से थोड़े से गंदे लगने लगे हैं, पर बहुत अच्छा लगता है वो जब करते हैं ना। जब जुड़वा में उन्होंने ये किया था ना, ये पसंद है। और जब वो उन्हें पलट किया था, उसने ऐसे पलट है ना तेरा दिखान में, यानी वो जो 5 स्कूल से निकाला गया हूँ, और ये मुझे पसंद है। और जो यानी वो ऐसे जो मुंह को बहुत अच्छा लगता है मुझे। और मुझे मैं चाहता हूँ कि मैं एक्टर बनूँ, और बिल्कुल उसकी वरुण धवन की क्वालिटीज़ मेरे में आ जाएं।